राम राम सभी को। आज भाई अपने पास स्विफ्ट पेट्रोल आई हुई है। इसमें एसी चालू करना है इसका। इस कस्टमर के साथ हमारी पहले बात हो चुकी है। इसमें कुछ सामान फिट है, कुछ नहीं है। मैं थोड़ा काम जा रहा था, अब आए हैं। कस्टमर पहले जा चुका है गाड़ी छोड़ के। इसके अंदर देखना क्या सामान है क्या नहीं। ये देखते हैं भाई क्या है इसमें। एक तो भाई ये पैप है जो टूटी हुई है, चेंज होगी। जो कंप्रेसर फिट नहीं है इसमें। इसका ये सामान धर के जा रहा है कस्टमर। ये कंप्रेसर है, बेल्ट है, साथ में पैप भी है दूसरी अलग से।